Can you hear me? Hello. Yes, teacher. Can you hear me? Yes. Now, what we're going to do today is that, there was some kind of internet problem that why I was not connecting. Okay? Okay. So, what we're going to do today is that, what we're going to study today is that we're going to start with the worksheet number 3 of history, that was a story of Nuri Jahan Tamashi. Okay? Do you guys remember what we have studied up till now? Okay. Do you guys remember what we have studied up till now? Assalamu alaikum, miss. Wa alaikum assalam, Danish. How are you? Fine. Okay. I was going to ask one of you to give me a recap. Where is this story time? Okay, so I was going to ask one of you to give me a recap of what we have studied so far. So, who's going to give me a recap? Raise your hand and they can give me a recap. Yes, Anaya, do you want to give me a recap? You want to give me a recap of what you have studied in the last class? No? Okay, so now we're going to start with the story of Nuri Jahan Tamashi. Just take your worksheet back and yes, Saad Masood, this is a worksheet. Okay, I'm going to give you a little short description on who was Nuri Jahan Tamashi and what happened in this story. Okay, just listen very carefully, just go with me, or you are going to love this worksheet. Okay, now, first of all, in this worksheet, you are going to see there was a prince. Okay, there was a king who was called as Jahan Tamashi. What was the name of the prince? His name was Jahan Tamashi. Okay, and what happened is that, okay, let's just open the worksheet with you as well. Okay, so it is easier for you all. Just go through that with me. This is the worksheet pack. I hope all of you can see it. Okay, can you all see it? Okay, so this is the worksheet pack and we are studying with the worksheet number 3, which is a story on Nuri Jahan Tamashi. Okay, this is the worksheet. Now, Jahan Tamashi belonged to an inner tribe of Sindh. He was a summer king. So, yeah, I already told you that if someone asks you about Jahan Tamashi, you are automatically going to say that he was a king. Okay. There are many different kinds of people. Like, for example, there are people that belong to Sindh. So, yeah, there are people who belong to Punjab. There are people who belong to, for example, America. Okay, so Sama is also a tribe. Okay, how are the people of Sama? You know, what does the people of Sama look like? They are. How does the people of Sama look like? The people of Sama look, they are black people basically. So, yeah, जो भी Sama होते हैं, इनको basically हम क्या word use करते हैं? We use the word Somalian. हम क्या word use करते हैं? Word Somalian, which is a word, which is a type, which is a, used to describe the black people. So, yeah, तो उस वजह से क्या कह रही कि Jahan Tamashi क्या आते हैं? Jahan Tamashi was a Sama king. Okay, up till now, are we clear? If you are clear, just give me a thumbs up and we are going to move on. Hurry up. Okay, thank you so much. You know what, day by day you all are getting so good in your studies that, you know, even I'm getting shocked. Okay, so excellent guys. Okay, now what they're saying is that now who ruled Sindh very successfully and justly. Now this you know, Jahan Tamashi used to
you know, belong in sin, and he used to be a king of sin. Okay, now this is not in actually. ठीक है, ऐसा असली में कुछ भी नहीं था, कोई असली story नहीं है, ये कोई असली लोग नहीं है. ये हमारे poet ने क्या करा था, एक story लिखी भी है, और आप लोग भी क्या करेंगे इसे एक story की तरह ही समझेंगे. सही है, ऐसा ना आप लोग सोचे कि असली में शायद ऐसा कुछ, मतलब ऐसे कुछ था, या हो भी सकता है कि there were used to be many king और many इस तरह के लोग हुआ करते थे. सही है, बट बेसिकली ये क्या, ये एक फेरी टेल है. सही है, जो कि हमारे सिंधी पोएट ने लिखी है. ओके, नाउ लिसन वेरी केयरफुली. मैं वन बाय वन आप लोगों से क्वेश्चन करूंगी और आप लोगों को मुझे इसके फिर आंसर करने होंगे. सही है, ओके. आई विल ऑल्सो म्यूट यू व्हेन द टाइम इज राइट. ओके, बट नॉट राइट नाउ. ओके, नाउ what happened in this story is that there was a very pretty girl, okay, which name was Noori. So yeah, story ka naam Noori Jam Tamachi kyu hai, because the girl's name was Noori. Now what happened is that there was a very small village near a lake which was called as Kanjer. So yeah, lake ka naam kya hua karta tha, Kanjer. So yeah, wahan pe jo hai wo ek chota sa village tha. So yeah, जो हमारी नूरी है, सही है, नूरी वो जो है वो बहुत ज्यादा ब्यूटीफुल लड़की हुआ करती थी. शी हैड अ कॉम्प्लेक्शन दैट शाइन एज ब्राइट एज अ फुल मून. सही है, हम कॉम्प्लेक्शन किसके लिए वर्ड यूज करते हैं, यूज वर्ड कॉम्प्लेक्शन फॉर कलर. सही है, फॉर एग्जाम्पल आप लोगों को पता है ना वर्ड यूज करते हैं कि फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान के लोगों का कॉम्प्लेक्शन किस तरह का होता है, कि दैट इज नॉट वेरी वाइट और दैट इज नॉट वेरी ब्लैक. सही है, हम लोग क्या, हम लोग नॉर्मल लोग नॉर्मल कॉम्प्लेक्शन के अंदर आते हैं. सही है, तो ये कह रहे हैं कि जो नूरी थी, सही है, नूरी हैड अ कॉम्प्लेक्शन व्हिच वाज वेरी ब्राइट एंड इट शाइन लाइक अ मून. इसका क्या मतलब है, कि नूरी वाज वेरी वाइट. ओके, शी वाज वेरी ब्यूटीफुल एंड शी वाज वेरी वाइट. नाउ दैट इज व्हाई शी वाज नेम एज नूरी, मीनिंग शाइनिंग लाइट एंड वाज आल्सो क्वाइट अ ब्यूटी. सही है, जब भी चाहे उसका नाम नूरी रखा गया था, व्हाई, बिकॉज नूरी का क्या मतलब होता है, शाइनिंग लाइट. सही है, नाउ Noori was spending time near the shivering blue Kanjer lake and was very fond of her village as well. सही है, अब क्या कह रहे हैं कि क्या अभी तक की क्या स्टोरी है, कि there was a king. सही है, अभी तक की स्टोरी क्या है, किंग थे, किंग का क्या नाम था, किंग का नाम था जाम तमाची. सही है, और दूसरी चीज क्या है, कि there was a girl, girl का क्या नाम था, Noori. सही है, अब क्या कह रहे हैं कि एक जो लेक है ना, लेक बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट है. वाई, क्योंकि ये वो लेक है जहाँ पे दोनों प्रिंस और जो नूरी है क्या हुए थे, यहाँ पे मिले थे. सही है, जो लेक, इसका नाम क्या है, केंजर लेक है. राफे वे, जो लेक इसका क्या नाम है, इसका नाम है केंजर लेक. सही, अब हुआ क्या था कि जो ये लेक है, सही है, इसके पास एक छोटा सा विलेज था. ये विलेज किसका हुआ करता था, नूरी का हुआ करता था. सही है, नूरी जो है वो एक नॉर्मल से घर में पैदा हुई हुई थी एंड द फादर ऑफ नूरी वॉज अ फिशरमैन. सही है, नूरी किसकी बेटी थी, फिशरमैन की बेटी. सही है, अब जो हमारे किंग नूरी जान तमाची है, इनको किसका शौक था, ही वाज अ फैन ऑफ हंटिंग. इनको किसका शौक हुआ करता था, इनको हंटिंग का बहुत ज्यादा शौक था. सही है, तो जब ये एक दफा जो है वो ये हंटिंग करते हुए नूरी के विलेज में गए थे, और वहां पे ये लोग कहाँ पे मिले थे, दे बोथ मैट एट द लेक व्हिच वाज कॉल्ड एज द लेक ऑफ केंजर लेक. सही है, दिस इज अ लिटिल समरी. यहाँ तक अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है, देन वी आर गोइंग टू मूव फॉरवर्ड. इसलिए मैं आपसे यहाँ पे क्वेश्चंस करूंगी, just one by one give me answer. Hariya, yes Abdullah Danish, yes. Jam Tamachi belong to which tribe? Yes, Abdullah, I just told you. He belong to a tribe which name started with S. Can you recall? Don't worry. Just listen very carefully. Yes, Adaya. Yes, can you repeat the lecture again? Because I cannot understand you. No, I cannot hear you loudly. Yes, can you repeat the lecture? Okay. Yes, Rafa. Yes. Yes. Can you tell me, Jam Tamachi belong to which tribe? Miss Yunar tribe. Okay, you belong to a Sama tribe. Okay, now you can unmute yourself, but kindly don't speak at the same time. Okay, yes, Amsal. Jam Tamachi was what
in this story, who was Janta Bacha? Yes? Janta Bacha. Sir, I can hear. Okay, Janta Bacha was in this story, who was Janta Bacha? Yes, Raja. In this story, who was Janta Bacha? Janta Bacha was a? Janta Bacha was a king. Okay. Very successful. Oh. And. Yes. Okay. What did Janta Bacha like to do, Raja? What did Janta Bacha like to do? DJ, your voice is not clear. Okay. Why does Janta. क्या कह रहे हैं कि जान तमाचे जो है वो मेड रजा. ओके रजा, आप बताइए मुझे. टेल मी नाउ, इज माय वॉइस क्लियर नाउ? यस टीचर, कैन यू रिपीट इट? यस, आई एम आस्किंग दैट व्हाट डज जान तमाचे लाइक टू डू. व्हाई डिड ही यूज्ड टू गो टू द विलेज? Because he used to like? Because he used to like Kinjal Lake. Exactly. Okay, so now I'm giving you a recap of the story. Just kindly go through with me. Okay, there was a king who was called as Janta Bacha. Okay, he was a summer king. Okay, Abdullah Danish, what was he? He was a summer king. I already told you that summer, and he belonged to Sindh. So, yeah, wo kiske king the? Wo Sindh mein belong karte the. So, yeah. अब उसके बाद क्या हुआ था कि जो सिंध में उस टाइम पर ऑटोमेटिक से बात है कि द किंग वगैरह ये सब क्या करते थे, वहाँ पे रूल करते थे जस्ट लाइक मोहम्मद बिन कासिम. ओके, मोहम्मद बिन कासिम आल्सो यूज्ड टू रूल सिंध. तो क्या कह रहे हैं कि जान तमाचे भी क्या करते थे, वो भी एक किंग थे एंड ही आल्सो यूज्ड टू रूल द सिंध. सही है. इसके बाद इनकी क्या बात है, इनके बाद आगे इनकी बात क्या आई कि जो नूरी थी. सही है. अब नूरी जो है वो एक गर्ल थी. सही है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ द वर्ड नूरी? Yes, Aryan. What does the word Nuri means? Teacher, the word Nuri mean is shining light. Exactly. The word Nuri means shining light. इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि जो Nuri जो है वो एक इस तरह की लड़की थी जो बहुत ज्यादा bright थी, जो कि बहुत ज्यादा अच्छी थी. सही है. उसका complexion भी क्या था, बहुत ज्यादा white था, बिल्कुल full moon की तरह था. Full moon किस तरह का होता है, एकदम white होता है. सही है. Yes, हम लोग कॉम्प्लेक्शन किसे कहते हैं? Yes, अली सलमान. Yes, अली सलमान. हम लोग वर्ड कॉम्प्लेक्शन किसके लिए यूज करते हैं? Yes. कहते हैं अली सलमान इज नॉट रीचेबल. Yes, फातिमा. हम लोग वर्ड कॉम्प्लेक्शन किसके लिए यूज करते हैं? कलर के लिए. लाइक फॉर एग्जाम्पल मैं ये बात करूँ, मैं बोलूँ कि द कॉम्प्लेक्शन ऑफ रजा इज वेरी वाइट. सही है. जिसका क्या मतलब है कि रजा का कलर क्या बहुत ज्यादा वाइट है. बट फॉर एग्जाम्पल इन दिस स्टोरी व्हाट वी आर गोइंग टू से इज दैट द कॉम्प्लेक्शन ऑफ जानता बाजी, the complexion of the king was not white. Why? Because he was Somalian. So yeah, I already told you that he used to be a black man. Okay? तो इस तरह के होते हैं कि हम लोग कभी भी किसी को भी जो है वो कलर के मामले में जब हम इस तरह की कोई बात करते हैं तो वी ऑलवेज यूज द वर्ड कॉम्प्लेक्शन. सही है. Now what happened is that कि जान तमाची और नूरी की क्या हुआ आपस में ना, how did they meet? सही है ना, दोनों किस तरह से मिले. So what happened is that there was a lake. उस लेक का क्या नाम था? केंजर लेक. सही. What was the name of the lake? First name is केंजर लेक. सही है. ये जो लेक थी केंजर लेक, यहाँ पे क्या होता था कि यहाँ पे नूरी हुआ करती थी. Why? Because केंजर लेक के बराबर में there was a village. सही है. There was a village of नूरी. वो village जो है वो नूरी का हुआ करता था और वहाँ पे जो है वो नूरी रहती थी. सही है. नूरी was a daughter of a fisherman. नूरी किसकी daughter थी? Fisherman की daughter थी. सही है. बिकॉज यू नो लाइक जस्ट लाइक ऑर्डिनरी पीपल, द पीपल नॉर्मल पीपल जो कि नॉर्मल सी लाइफ अपनी गुजार रहे होते हैं, इस तरह की हुआ करते. सही है.
जो किंग है हमारे, जो हमारे किंग है, इनको जो किसका शौक था, इनको हमारा हंटिंग का शौक था। किसका शौक था? हंटिंग का शौक था। तो ये क्या करते थे, जो हमारे किंग है जामतामाजी, जो है वो इस विलेज के अंदर हर दफा जो है वो हर वीकेंड पे टाइम टाइम की बात क्या करते थे, हंटिंग करने के लिए जाता था। सही है। एक दफा क्या हुआ कि हंटिंग करते हुए जो है वो ही गॉट सोक्ड अप इन मड, सही है, मड वगैरह लग गई थी और काफी सारा तो थोड़ा सा मसला हो गया था। तो क्या हुआ कि इसने क्या करा कि जामता माझी ने वर्ड यूज करा, बोला हाउ अबाउट आई गो टू द लेक, सही है, मैं केंजर लेक जाता हूँ एंड आई टेक अ बाथ ओवर देयर, सही है, वहां पे जाके एक बात ले लेता हूँ। सही है। तो क्या हुआ कि जब वो केंजर लेक में गया, जब उसने वहां पे जाके बात किया, तो उसको वहां पे लेक में कौन दिखी, ही सॉ नूरी। सही है। नूरी वाज सिटिंग इन द लेक, व्हाई, बिकॉज़ नूरी यूज्ड टू विजिट द लेक रेगुलरली, दिस इज द प्लेस वेयर दे बोथ मीट एट द फर्स्ट टाइम। सही है। अगर कोई आपसे पूछेगा कि वेयर डिड द किंग जामतामाझी एंड नूरी मीट फॉर द फर्स्ट टाइम, सो यू आर गोइंग टू से केंजर लेक। ओके, अप टिल नाउ आर वी क्लियर? इफ यू आर क्लियर देन वी आर गोइंग टू मूव अप विद द स्टोरी। इफ यू आर क्लियर जस्ट गिव मी अ थम्स अप। हरिया, if you have any problem you can ask me, I'm sitting over here, I will answer your questions as many time as you want. Okay, okay, thank you for so many thumbs up. Okay, this is what how they met. Okay, now what happened is that as soon as Jamtamachi saw Nuri, he was head over heels for her. So yeah, head over heels ka matlab hai ki wo usko bahut hi zyada pasand karne lag gaya tha, and Jamtamachi asked Nuri for a hand in marriage. सही है। और जामतामाझी ने क्या करा कि उसी वक्त नूरी से क्या कहा था कि he asked for a hand in marriage. सही है। नूरी ने क्या करा, नूरी जो है वो थोड़ा सा जो है वो मना करना चाह रही थी, why? Because she used to love her village. सही है। उसको अपना village बहुत ज्यादा पसंद था और उसको ये पता था कि after her wedding, जब उसकी शादी हो जाएगी, तो उसको क्या करना पड़ेगा, उसको जामतामाझी के साथ उसकी किंग में, उसके पैलेस में क्या करना पड़ जाएगा, शिफ्ट करना पड़ जाएगा। सही है। ऑटोमेटिकली ऐसा ही हुआ कि जब उनकी शादी हो गई, बोलो कुछ अर्से तो जो है वो अपने साथ विलेज में रहे, वहाँ पे थोड़ा घूमे मजे करे, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि नूरी को अपना विलेज छोड़ के कहाँ जाना पड़ा, जामतामाझी के साथ उसके पैलेस में रहना पड़ा। सही है। नाउ व्हाट हैपेंड इज दैट जामतामाझी वाज अ किंग। सही है। एट दैट टाइम यू गाइस यू नो इवन स्टिल जो हमारे किंग है, जो हमारे लोग है, आपको पता नहीं बात की, अभी भी जितनी भी हमारे किंग है वो कभी भी दे डू नॉट टेक मैरिज सीरियसली। सही है। जो भी किंग्स होते हैं वो अपने टाइम में जितनी भी ज्यादा वो चाहे वो मैरिजेस कर सकते होते थे, वो जितने लोगों से चाहते थे वो उतने लोगों से मैरिज क्या करते थे। सही है। तो ऑटोमेटिकली अ किंग यूज्ड टू हैव यू नो 10 और 12 वाइफ्स, व्हिच वाज नॉर्मल फॉर देम। सही है। किसी की अगर 10 वाइफ्स है, किसी की 12 वाइफ्स है, किसी की 14 वाइफ्स है, तो दिस वाज यूज्ड टू बी नॉर्मल थिंग। व्हाई? क्योंकि वो किंग हुआ करता था, इसकी कमांड जब हर किसी को मानना होता था, and if he says that I want to marry that girl, I want to marry your daughter, so no one could refuse them. Sahi hai? As they used to be the king. So Jamtamaji also had 6 wives. How many wives did Jamtamaji had? He had 6 other wives. But what happened is that Nuri become his favorite. Sahi hai? Nuri kya ho gayi thi? Jamtamaji ki favorite wife ban gayi. Okay. Up till now, if you have any problem, just ask me. Hariya, one by one. Yes, Rafa. I'm going to ask you all a question one by one. Just give me an answer same time. Yes, Rafa. Who was Jamtamaji? Yes. Yes, मुझे question पूछना आपसे. Yes, ask me. अभी भी मैंने आपकी वो class join करी थी, तो वो कुछ हुआ था, मगर तो अभी इसके बाद कौन सी class होएगी? इसके बाद कौन सी class होगी? बेटा इसके बाद आपकी आज कौन सा दिन है? वेंसडे है ना? तो मिस जवेरी, यस टीचर, मिस जवेरी की क्लास होगी। ओके ओके मिस, अगर आप तो कह रही हैं आपकी दो क्लास होंगी। ओके यस, नाउ लिसन वेरी केयरफुली, दिस इज जामतामाझी बिलोंग टू द यूनियन ट्राइब। जामतामाझी वाज द सम्मा किंग एंड रूल्ड द सिंध सक्सेसफुली एंड जस्टली। ओके okay, so thank you so much Sinan. So what really happened is that I'm just giving you a quick recap, and then I then you can just tell me if there's a problem anymore. Sinan, kindly listen beta. Okay, Jamtamaji was a king. Okay, he belonged to a Sama tribe. Okay,
Jamtamachi was a very, you know, he was a very fair king and he was a very rich king. Jamtamachi was basically one of his king of Sindh. सही है वो कहाँ का किंग था सिंध का किंग थे एंड ही यूज्ड टू रूल सिंध एज वेल सही है नाउ व्हाट हैपेंड इज दैट देयर वाज अ विलेज नियर द लेक नेम वाज केंजर लेक व्हाट वाज द नेम ऑफ द लेक वाज कॉल्ड एज केंजर लेक सही है जामतमाची यूज्ड टू गो टुवर्ड्स द केंजर लेक व्हाई बिकॉज़ ही लाइक्स टू हैव हंटिंग उनको किसका शौक था हंटिंग का शौक था सही है एवरी वीकेंड एवरी यू नो वीकेंड यूज्ड टू गो towards the Kanger Lake और वहाँ पे जाके वो क्या करते थे वहाँ पे जाके वो hunting क्या करते थे सही है ना जो लेक है नूरी जामतमाची वहाँ पे क्या होते थे वहाँ पे नूरी ज्यादातर आती थी why because नूरी was the daughter of a okay I already told you नूरी was the daughter of a fisherman तो क्या होता था कि नूरी को जो है वो उस लेक पे जाने का बहुत ज्यादा शौक था तो word नूरी means shining light सही है नूरी का complexion किस तरह था नूरी जो है वो बहुत ज्यादा white थी नूरी बहुत ज्यादा beautiful थी okay She was so much beautiful that people used to compare her with moon. सही है ना? हम लोग बताते हैं ना कि we always use the word that moon is a symbol of beauty. सही है? So Noori was a very beautiful girl and as soon as Jamtamachi saw her, he was head over heels for her. सही है? He asked for her hand in marriage. सही है? और उसके बाद क्या हुआ था कि इन लोगों के आपस में जो है वो marriage हो गई थी. After the marriage. नूरी को क्या करना पड़ा था नूरी को जो है वो जामतमाची के पैलेस में शिफ्ट होना पड़ा था और उसके बाद क्या हुआ था कि जामतमाची के पास सिक्स अदर वाइफ्स थी आई ऑलरेडी टोल्ड यू दैट द किंग एवरी किंग इन इन सम एरा हैज सम काइंड ऑफ डिफरेंट वाइफ्स सही उनके पास जो डिफरेंट वाइफ्स होती है तो जामतमाची की कितनी वाइफ हुआ करती थी ही यूज्ड टू हैड सिक्स वाइफ सही है अब इसके बाद क्या हुआ कि आई जस्ट गिविंग अ क्विक रीकैप कि इसके बाद क्या हुआ कि जो सही है नाउ When Noori went to the palace, say, the six other wives of Jamtamachi used to hate her. Say, the other six wives of Jamtamachi used to hate her. Why? Because Jamtamachi used to love Noori so much that he used to listen to everything that she used to say. Say, जो भी Noori कहती थी वही होता था. वो सबसे ज़्यादा trust भी किसके ऊपर करते थे? Noori के ऊपर करा करते थे. Say, और वो सारे जो भी चीजें होती थी हर चीज के सब चीजें किसको दी हुई थी उन्होंने नूरी को दी हुई होती थी सही है तो जो बाकी के सिक्स फाइव थी दे यूज्ड टू हेट नूरी सो व्हाट दे सेड इज दैट दे मेक अ प्लान उन्होंने आपस में एक प्लान बनाया और उस प्लान में क्या रखा उन्होंने कहा लेट्स फ्रेम नूरी हम लोग क्या करते हैं नूरी को फ्रेम करते हैं नूरी के ऊपर किस चीज का इल्जाम लगाते हैं सो दैट जामतमाची क्या करे उनको नूरी बुरी लगने लग जाए और नूरी को क्या करे पैलेस से निकाल दे इन लोगों ने क्या करा इन लोगों ने आपस में प्लान बनाया कि क्या होता था कि एवरी यू नो मंथ वंस इन अ व्हाइल नूरीज ब्रदर यूज्ड टू कम टू द पैलेस नूरी का भाई आता था एंड नूरी क्या करती थी उसको एक बॉक्स जो है वो नूरी को दिया करता था सही है और नूरी क्या करती थी वो बॉक्स उसको वापस अपने भाई को करती थी और वो बॉक्स लेके चला जाता था सही है जो बॉक्स था वो क्या था इट वॉज अ वुडन बॉक्स एक बॉक्स लेके आता था नूरी का भाई रेगुलरली और क्या करता था कि नूरी क्या करती थी फिर वो बॉक्स जो है वो अपने भाई को दे दिया करती थी सही है तो क्या हुआ था कि जो उनकी वाइफ थी जितनी भी सारी जामतमाची की उन्होंने बात क्या करना स्टार्ट करी थी दे ऑल्ड यूज्ड से दैट ये क्या करते हैं कि ये क्या कर रहे हैं कि ये लोग जो है वो नूरी जो है वो अपने भाई को यहाँ पे जो है वो गोल्ड जो है वो अपने भाई को जो है वो रोज देती है हर मंथ और सब भाई क्या करते हैं कि जो गोल्ड और मनी होती है वो अपने साथ लेके चला जाता है सही है उसकी वजह से क्या हुआ था कि देवर फ्रेमिंग नूरी क्या फ्रेम कर रहे थे देवर सेइंग इज दैट नूरी इज स्टोलिंग द गोल्ड फ्रॉम द पैलेस एंड शी इज गिविंग हर ब्रदर गोल्ड एवरी डे सही है वो क्या कहते थे कि वो क्या करती है कि जब भी वो आता है तो नूरी क्या करती है नूरी टेक अ बॉक्स और वो क्या करती है उस बॉक्स के अंदर क्या करती है गोल्ड भरती है पैसे भरती है और अपने भाई को दे देती है सही है तो क्या हुआ कि किंग डिडंट बिलीव हर सही है किंग उनकी बात नहीं मानते थे पर ऑटोमेटिकली देयर इज अ सेइंग इज दैट अगर कोई आपसे एक बात बार बार बोलता रहता है ना तो आपको क्या होता है आपको शक होने लग जाता है सही है तो जामतमाची को भी क्या हुआ जामतमाची को भी शक हुआ और उसने क्या कहा उसने बोला नेक्स्ट टाइम अगर ऐसा हुआ तो मैं खुद देखूंगा सही है फ्यू डेज लेटर क्या हुआ कि नूरी का भाई जो है वो दोबारा से पैलेस आया सही है यस डॉक्टर यस राफिल हरी अप यस राफिल मेरी आवाज बहुत कट रही है ओके
I think because so many of you are muted, that's why. Okay. Yes, Sanan, do you have any question? Yes, Sanan. Sanan, do you want to ask me something? Teacher, two box में वो gold डालती थी. Sanan, मेरे को मुझे can you speak loudly, बेटा? टीचर वो बॉक्स में गोल्ड डालती थी. एग्जैक्टली उनकी बाकी वाइफ्स ने ये बात बोली थी कि नूरी क्या करती है, नूरी एक बॉक्स के अंदर जो है वो गोल्ड डालती है और क्या करती है, बहुत सारी गोल्ड, बहुत सारी मनी, बहुत सारी चीजें डालती है और अपने भाई को देती है जब इसका भाई से मिलने के लिए आता है. सही है. अब क्या हुआ कि जब जो है वो कुछ टाइम के बाद दोबारा से नूरी के भाई को आना था, तो नूरी के भाई ने क्या करा, नूरी का भाई आया, उसने जो है वो नूरी से मिला और नूरी ने उसको क्या करा, एक बॉक्स दिया. सही है. तो क्या हुआ कि जैसे ही वो आया तो किंग ने क्या करा, द किंग जानता माची टुक द बॉक्स फ्रॉम नूरी. उन्होंने क्या करा, इससे पहले कि नूरी बॉक्स जो अपने भाई को देती, उन्होंने क्या करा, उन्होंने बॉक्स नूरी के हाथ से छीना. उन्होंने क्या करा, बॉक्स खुद खोल के देखा कि बॉक्स के अंदर क्या है. सही है. जैसे उन्होंने बॉक्स खोला तो बॉक्स के अंदर क्या था कि नूरी जो है वो हर दफा क्या हुआ, क्योंकि नूरी ने जो है वो जामता माची के साथ शादी कर ली थी तो वो अपने विलेज नहीं जा पाती थी. सही है ना. हमारी मदर को भी खाना बनाए, वो कोई भी इस तरह की चीज करती है तो क्या करा करो कि तुम मेरे लिए भी ले आया करो. वाई बिकॉज शी यूज टू मिस हर होम. सही है ना. वो अपना घर मिस कर रही होती थी, वो अपनी चीजें आके मिस कर रही होती थी. उनका भाई क्या करता था, उनका भाई जो है वो नूरी के लिए चीजें लेके आया करता था जो भी उनकी मदर बनाती थी. फॉर एग्जाम्पल वहाँ की फिश हुआ करती थी कोई केंजर लेके फेमस, या उनका अपना कोई खाना हुआ करता था तो क्या होता था कि वो उनके लिए बॉक्स में लाया करता था और नूरी क्या करती थी कि नूरी एंड में जो है वो उसको अपनी जो भी खाना बनाती थी, जो चीजें बनाती थी अपनी मदर के लिए, वो चीजें जो है वो बॉक्स में करके भेजा करती थी. सही है. आई विल गिव यू टाइम एट द एंड ऑफ क्लास. सही है. तो उसकी वजह से क्या होता था कि जो किंग थे जामता माची, उनको बहुत अफसोस हुआ, उनको ऐसा लगा कि उनको जो है वो नूरी के ऊपर शक नहीं करना चाहिए था. वाय? बिकॉज नूरी सिर्फ और सिर्फ अपने फैमिली से मिलना चाह रही थी और उसने ऐसा कोई भी काम नहीं किया था, उसके साथ इसके ऊपर इल्जाम लगाए हुए थे. सही है. इसका स्टोरी का मोरल है, मोरल आप लोग मुझे बताएंगे कि इससे क्या सबक मिलता है. सही है. और नेक्स्ट क्लास के अंदर हम लोग जो है वो प्रॉपरली जो है वो स्टोरी को एक दफा गो थ्रू कर लेंगे. सही है. और ये जो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग स्टोरी है तो आई एम प्रीटी श्योर कि आप लोगों को भी जो है वो मजा आएगा. ओके. यस. वन बाय वन यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड यू कैन आस्क मी क्वेश्चंस. टीचर. यस. वन बाय वन. यस. यस डॉक्टर. मिस मुझे ये कहानी थोड़ी बहुत सुनी सुनी सी लग रही है. ओके. We must have listened it and you must have read it in Urdu. Okay. Why? Because yes, please. मुझे याद है एक दफा आपने एक दफा ये हमें बताया था कि और ये जो बना हुए एक एक शायद किसी किंडर लेक के बीच में ये इसके जगह है जहाँ पे लोग विजिट करते हैं. Exactly. Okay. Very good, Rafa. You have a very good memory. Yes. Yes, Akib. टीचर क्विज किसका होगा बेटा? क्विज जो है वो आप लोगों का अभी नहीं है फिलहाल, जब होगा तब मैं आप लोगों को बता दूंगी. सही है. ये सामना टीचर. यस टीचर. चार्मिंग की क्या मीनिंग है? चार्मिंग. यस. चार्मिंग का मतलब होता है समवन विद अ लॉट ऑफ चार्म्स. चार्मिंग की बात करिए ना, या कॉम्प्लेक्शन, विच वर्ड? चार्मिंग. यस. द वर्ड चार्मिंग मींस समवन विद अ लॉट ऑफ यू नो चार्म्स. सही है. ऐसा बंदा जिसके पास बहुत सारे स्किल्स हो, बहुत सारे अच्छे से चार्म्स हो. सही है. यस अंसार. Yes, Anaya. Yes, Danish. You want to ask me something? Okay.
Okay, so what we are going to do is that we are going to have a class tomorrow at 10 a.m. sharp. Okay, just kindly meet me here, everyone, and we're going to just go through the story once. Hum ek ek dafa story ka review kar lenge, aur iske baad we are going to start with our geography. Sahi hai? So kindly ek dafa jo hai wo revise kar lijiyega. Kal se okay, kal jo hai wo mujhe recap kaun kaun dega? Kal mujhe jo hai wo Anaya aur Raja recap denge. Sahi hai? Are we clear? Okay, Raja. Okay. And Anaya. Okay. Raja and Anaya. Teacher of Raja and Anaya, you both are going to give me the recap of the topic we have studied today. Okay, Noori Jam Tapanchi. And Sinan, Amsal and Rafi, aap log mujhe geography ka recap denge jo ki humne last class mein padha tha, which was on mountains. Are we clear? Okay, Sinan. Okay. Okay. So this was it for today's class. I hope you all enjoyed it. I hope you all learned something. And we are going to meet tomorrow at the same time. Okay? Laafiz. Laafiz. Laafiz.